नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल लाइफ चेंज देसी नुस्खे में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम रोजाना आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खों के बारे में जानकारियां आपके साथ साझा करते हैं। दोस्तों, घरेलू नुस्खों के बारे में नित नई जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हमारे हर उपयोगी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। नमस्कार दोस्तों, हींग को सिर्फ एक मसाला मानने की गलती कभी भी मत करें। जिस तरह एक चुटकी हींग आपके भोजन के स्वाद को बढ़ा देती है, ठीक उसी प्रकार एक चुटकी हींग निराश पुरुषों के जीवन में फिर से उमंग भर सकती है। रोजाना एक चुटकी हींग का सेवन पुरुषों के लिए बहुत ही फायदेमंद रहता है। हींग का सेवन शारीरिक कमजोरी को दूर करके उनके स्टेमिना को बढ़ाने में मददगार साबित होता है और साथ ही साथ हींग आपको कई और बीमारियों से बचाने का काम भी करती है। हींग में एंटी इंफ्लामेटरी, एंटीबायोटिक और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं तथा इसमें प्रोटीन, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, नियासिन, कैल्शियम और कैरोटीन जैसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं, जो कि आपकी अच्छी सेहत के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो आइए दोस्तों, रोज़ाना एक चुटकी हींग खाने के फायदे जानते हैं। नंबर 1, हींग का सेवन कमजोर से कमजोर पुरुष की शारीरिक कमजोरी को दूर करके उसकी क्षमता को बढ़ाने में मददगार साबित होती है। हींग पुरुषों को नपुंसकता की समस्या से छुटकारा दिला सकता है। हींग के इस अद्भुत लाभ को पाने के लिए एक गिलास गुनगुने पानी में एक चुटकी हींग मिलाकर रोजाना सुबह भूखे पेट पिएं। 3 से 4 सप्ताह लगातार इस उपाय को करने पर आपको इसके फायदे नजर आने लगेंगे। नंबर 2, हींग शरीर में जमे कफ और बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। इसीलिए हींग को खांसी और सर्दी ठीक करने का एक अचूक उपाय माना जाता है। हींग सांस से जुड़ी परेशानियों को भी दूर करता है। इसके लिए एक चुटकी हींग को 1 चम्मच अदरक के रस के साथ सेवन करने से सभी तरह के सर्दी जनित रोग ठीक होते हैं। नंबर 3, हींग को पेट से जुड़ी सभी समस्याओं का रामबाण इलाज माना जाता है। गैस, अपच, एसिडिटी और कब्ज के लिए हींग एक अचूक औषधि है। हींग के इस लाभ को पाने के लिए एक चुटकी हींग को दही या छाछ में मिलाकर पिएं। इससे पेट से जुड़ी सभी समस्याओं का निवारण होता है। नंबर 4, बुखार को दूर करने के लिए भी हींग एक कारगर उपाय है। बुखार की स्थिति में एक चुटकी हींग को शहद में मिलाकर चाटने से बुखार को कम करने में मदद मिलती है। इसके अलावा हींग को गर्म पानी या दूध में मिलाकर हथेली, पगथली और पसलियों पर मलने से शरीर का तापमान सामान्य होता है। एक चुटकी हींग को गुनगुने पानी के साथ पीने से वायरल बुखार का अंदेशा कम होता है। नंबर 5, हींग महिलाओं को उनके मुश्किल दिनों के दौरान होने वाले दर्द से भी आराम दिलाता है। हींग में मौजूद एंटी इंफ्लामेटरी गुण अनियमित पीरियड्स और दर्द को दूर करने में मदद करता है। इसके अलावा हींग में मौजूद औषधीय गुण महिलाओं को ल्यूकोरिया और उनके अंदरूनी अंगों से जुड़े दूसरे इन्फेक्शन से बचाने का काम भी करती है। नंबर 6, हींग शराब, अफीम, भांग और दूसरे नशीले पदार्थों का नशा उतारने का एक अचूक उपाय माना जाता है। किसी भी प्रकार के नशे के प्रभाव को कम करने के लिए 3 चुटकी हींग को छाछ या गर्म पानी के साथ पिलाने से तुरंत लाभ मिलता है। तो दोस्तों, ये था आज का लाइफ चेंज देसी नुस्खा। आशा है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा।
इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे हर उपयोगी वीडियो हम आपकी सेवा में सबसे पहले पहुंचा सकें। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी दोस्तों का आभार। सभी दोस्तों को धन्यवाद।